दक्षिण पूर्व संलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। यह धीरे धीरे पश्चिम उत्तर पश्चिम आड़ को गति करने सह परवर्ती 24 घंटा मध्य एक स्पष्ट चिन्हित लघुचापर रूप नेब। तेबे यह पर केते घनीभूत हेब एवं केउं रूप नेब से नहीं स्पष्ट चित्र आसीना। लघुचाप सृष्टि पर ही यह कही हेब। तेबे लघुचाप प्रभाव में राज्य में आसंता 27 तारिख पर्यंत वर्षा संभावना रही। विशेषकर उपकूल और दक्षिण में अधिक वर्षा हेब बोली पाणीपाग पक्षर कहुई। विशेषकर पुरी, खोर्धा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर और नयागढ़ जिले में किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेब। सेहिभଳି शनिवार दिन वर्षार परिमाण बढ़िब। उपकूल सह दक्षिण और पश्चिम ओडिशा रे मध्य वर्षा हेब। तेबे लघुचाप सृष्टि पर ही एहार तीव्रता स्पष्ट करि हेब बोली कहुछि।